हेलो दोस्तों, अगर आपके पास भी हंटर है या फिर क्लासिक 350, बुलेट 350, मेटोर, तो इसमें सर्विस में थर्ड सर्विस में टैबलेट की सेटिंग होती है। तीसरी सर्विस 10,000 किलोमीटर पे। पहले तो आप इसकी हंटर की 350 है, ये टैबलेट की आवाज़ सुनिए इसकी। तो आइए फटाफट इसकी सेटिंग करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं लास्ट में टैबलेट सेटिंग के बाद। यही नॉइज़ आ रही थी अभी स्टार्टिंग में। तो अभी ये हंटर कंप्लीट हो चुकी है। तो आइए इसी टैबलेट की आवाज़ सुनाते हैं आपको। आवाज़ चेक करिए इसकी। एकदम साइलेंट है।